और करते हैं अपने नए वीडियो की एक शुरुआत। स्वागत है। क्या है क्या है? किस फैमिली में स्वागत? ऐसे नींद में स्वागत है। हो गई है सुबह और हम यहाँ पे बैठे हैं दीवान पे अपने ड्राइंग रूम में, और हमारी चाय आ गई है, गोंद के लड्डू आ गए हैं। सुबह सुबह ही चाय हमने बना ली है, दूध भी गर्म हो गया है, और मैंने आटा लगाया है आज अफ़गानी रोटी का। ठीक है, उसके साथ मैं बनाऊंगी पनीर की भुजी। चलिए चाय पी लेते हैं। चाय तो हमने पी ली है, और ये देखिए ये तो अपने लग गए फ़ोन में, पापा बेटी। और शौर्य जाएगा वॉशरूम में नहाने के लिए, और कप सब यहीं पे रखे हैं। अभी मुझे ही उठना पड़ेगा। चलो मिकी उठो और काम पे लग जाओ। किचन में चलते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, आटा तो मैंने लगा दिया था। अभी मैं बनाऊंगी पनीर की भुर्जी, और मौसम तो ऐसे हो रखा है कि मैं भी इस कंबल में ही बैठी रहूँ। मैं क्यों करूँ काम? मैं क्यों करूँ काम? करना पड़ेगा। मुझे क्यों करना पड़ेगा काम? मुझे क्यों करना पड़ेगा काम? दोनों करो, पापा बेटी करो काम। करो। मैं भी तो छोटी बच्ची हूँ, मैं भी नहीं करूँगा काम। मैं भी बैठ गई अपनी कंबल के अंदर। करना तो आपको ही पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? आप बड़े हो इस घर में। मैं बड़ी नहीं हूँ, पापा बड़े हैं। आप बड़े हो गए इस घर में। पापा बड़े हैं। पापा तो 30 के हैं, आप 40 के। पापा 30 के और मैं 40 की। हाँ हाँ, मैं 40 की। देख रहे हो ना सब? क्या कह रही श्रुति? श्रुति बोल रही है पापा 30 की है और मैं 40 की। नहीं बोलो। पापा 40 के और मम्मी 30 की है। मम्मा 30 की है। ओहो, मैं 30 की हो गई। तो अब तो मैं बिल्कुल भी काम नहीं करूँगी। अच्छा, हम बच्चों से तो बड़े हो ना। तो बच्चों से तो बड़ी होगी मैं। हाँ तो ये सर्दी में तो कंबल में बस बैठे रहो और चाय पीते रहो, थोड़ी थोड़ी चाय, ग्रीन टी, ब्लैक कॉफ़ी। ग्रीन टी बिल्कुल मत पीना। क्यों नहीं पीना? चलो। कंबल में रखे, कंबल पे नहीं रहता, नहीं रहता कंबल में। मम्मी देखना। तेरा क्या काम बाहर? तू छोटा बच्चा है तो निकलो निकलो, तो उठो, काम कराओ। हम नहीं रहते बाहर। और ठंड बहुत ही ज़्यादा हो रखी है, और मेरे पास आया भी एक छोटा सा वीडियो मेरे नंद के बच्चों ने भेजा है। तो उसमें वो जो मिट्टी वाला हारा होता है, तो उसमें आग जला के वो हाथों को सेकने लग रहे हैं। तो उन्होंने वो वीडियो भेजा, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो आप भी उसको ज़रूर देखना। कितना मज़ा आ जाता है ना, मतलब एकदम से पूरी की पूरी बॉडी ऐसे रिलैक्स हो जाती है, और वो जब उसकी ताप लगती है तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप भी ज़रूर देखना, एंजॉय करना। देखो क्या कर रहे हो? तो होगा यो देख। आग में पा दूँगी। आग में पैर वो क्यों कर रहे हो? ठंड लग गया है, बेवकूफ़ इंसान है। तो फिर वो दूर से सेक लो, आग के अंदर पैर दोगे तो जल जाएगा। देख कौन है चलता। अच्छा रे, पहले बोल गया था बारे अंडा है कुतरवा गेलिया। ए मल्लाने आजा, कौन है तूने पकड़ते? प्लेट उठाना आया था। अच्छा, प्लेट में कुतरवा रोटी दे है। प्लेट यार रख के भूल गया डाला था, बोली। क्या कर रहे हो पापा जी? भाई अल्लाह के मजे ले रहे हैं, तेरी वाली भाषा है। वैसे तो बोलते हम हारे से लगा रहे हैं भाई। देसी बात करा तो भाई शक्का। ठंड और में तनुज भाई आप क्या कर रहे हो? ये मूंगफली भुनना है। बड़े बड़े। मूंगफली भुन रहा है तनुज। अच्छा, और आप? ठीक है, मैं देखूं ठीक भुनना है कि नहीं। सुपरवाइजर। सीधे पूछ ले भाई। और खरगोश क्या कर रहा है? ये बता दे भाई खरगोश। खरगोश की तो देखो आंखों पे भी। मूंगफली खाने लगी। मैं वो कर रही हूँ जो तू कर रहा है।
वाह क्या जवाब था। परेशान करना। कपड़ा हटाओ भाई, कपड़ा हटाओ कपड़ा। हटा दिया चौधरी साहब और नंदल साहब है। ठीक है जी। आवाज आ पड़ी मम्मी वैसे मुझे आ गई। बाहर सीखने का मजा ही कुछ हो रहा। चांद भी दिखा बड़ी लुक है यार। चांद भी सिक रहा है। मम्मी चांद भी सिक रहा है। दो चांद भी हमारे साथ आ रहा है। हाँ उसको भी तभी तो वो निकल रहा है बार बार बादलों से, इसको गर्मी में रही है ना आ रही थी। सोच इतनी दूर से वो गर्मी ले रहा है। तो कुछ काम नहीं है, बैठे बैठे खाने का मिल जाएगा बस। और मैं अभी उठूंगी और देखिए ये कप भी उठा लिए हैं, अभी इसको रखेंगे सिंक में। और किचन में मैं आ गई हूँ, अभी इनको रख देती हूँ। और यहाँ पे रोशनी आ रही है बहुत ही अच्छी, लाइट ऑन। और देखिए ये मेरा हो गया था दूध गर्म और यहाँ पे मैंने लगा दिया है अफ़गानी रोटी मैं बनाऊंगी, उसके लिए मैंने आटा लगा दिया है। दही डाल के मैंने गूंद दिया था आटा। इसमें मैंने मिलाया है कलौंजी जो अचार में डलती है, और आधी चम्मच मीठा या चीनी जो भी यूज़ करते हैं आप लोग, और नमक, कसूरी मेथी, और दही में मैंने आटा लगाया है। चलिए, और यहाँ मैंने नहा लिया है और पोंचो पहन लिया है क्योंकि ठंड ज़्यादा है और फुल स्वेटर अगर पहनूंगी तो काम करने में मुझे आएगी दिक्कत। तो नहाने के बाद मैं तुरंत अपना फेस पे ये सीरम लगा लूँगी। ठंडा ठंडा लग रहा है, ठंडा ठंडा लग रहा है यार, ठंडा ठंडा। बस 2 ड्रॉप ही लगाती हूँ और इनको ऐसे सर्कुलर मोशन में यूज़ करूँगी। और जब मैंने आप लोगों को बताया था कि मैंने ये लैक्मे 9 to 5 यूज़ करना स्टार्ट किया है, इसके बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट तब उसके बाद मुझे देखने को मिले हैं, क्योंकि मेरे यहाँ पे पूरे के पूरे पैचेस बने हुए थे, तो दूर से दिखते थे, कैमरे पे भी दिखते थे। अब बहुत ही कम हो गए हैं, बहुत ही कम हो गए हैं। और इसके बाद और इतना लाइट है ना, बहुत ही ज़्यादा लाइट है, आप ज़रूर यूज़ करना। और ये सीरम हो गया है ऑब्ज़र्व। और इसके बाद मैं लगाऊंगी अपनी लैक्मे की सेम 9 to 5 विटामिन सी की क्रीम। और देखिए इसका टेक्सचर ये है, पिंक कलर है, बिल्कुल बेबी पिंक जो होता है वो है ये। इसको हाथों पे ऐसे रख लेंगे और फिर फेस पे अप्लाई करेंगे पूरे फेस पे बहुत ही अच्छी तरह। और ऑरेंज की स्मेल इसमें महक आती है, ऑरेंज की। अब ये काम हो गया है मेरा कंप्लीट यहाँ का। अभी चलते हैं सीधे अपने किचन के अंदर। और आज मुझे बहुत सारा काम है, लेकिन क्या होता है आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूँगी। और ये मैंने देखिए बहुत ही अच्छे से होगी ना, और ये मसाज करनी चाहिए हाथों पे पैरों पे लगा देते हैं वैसे। और फिर हाथों पैरों के लिए मैं खाली वैसे यूज़ करती हूँ, बहुत अच्छी लगती है। एक बार लगा लेते हैं तो पूरा दिन चलेगी। और कुछ ऐसा ही 4 क्वांटिटी में लगती है तो बहुत अच्छा है, वैसे इनका प्रोडक्ट बहुत अच्छा है। एक बार लगाते हैं। और चलिए केयर की दुकान को करते हैं बंद यहीं पे, और अब किचन में चलते हैं। बहुत ही आसान तरीके से मैं यहाँ पे मैंने प्याज कट कर लिए हैं और कढ़ाई में मैंने घी गर्म होने के लिए रख दिया है। और मैं ये पनीर की भुर्जी बच्चों के लिए, और मतलब जब भी बनाती हूँ तो देसी घी में ही बनाती हूँ। इसमें मैं काट लेती हूँ अदरक, और अदरक मैंने इतना ही छोटा टुकड़ा लिया है। इसको अच्छे से छील लेंगे। बहुत ही ठंड का मौसम हो रखा है, देखिए बाहर कुछ ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा। इसको ऐसे लंबे लंबे टुकड़ों में काट लूँगी मैं। और जैसे ये घी गर्म होगा इसमें मैं डालूँगी जीरा, 2 लौंग,
डाल के और प्याज इसमें भून लूँगी। जैसे फिर तड़का लगाते हैं सिंपल, टमाटर हरी मिर्ची डाल के और पनीर को कस देंगे। ठीक है, नहा लो नहा लो। क्या चाहिए? हल्दी, नमक, धनिया पाउडर, धनिया धनिया लगाऊंगी। बोल रहे हैं रोटियों पे ना, अफगानी रोटियों के हरा धनिया लगाना है। और प्याज जैसे ही अब मैं ये फ्राई कर रही हूँ तो इसमें मैं हरी मिर्च ऐसे ही लंबी लंबी काट दूँगी। और ये हरी मिर्च जाती है तो इनके जो ना को अलग करके इनको धो के सुखा के और इसको मैं डाल देती हूँ तो इसके अंदर इनको खराब होती है। तो 4 से 5 मिनट डाल देती हूँ। और एक मैं ये लेके आई हूँ, ये जो सब्जी बनाते हैं ना, जिस कड़छी से भी मैं सब्जी जैसे बना रही हूँ तो उसको गैस पे या कहीं नहीं रखूँगी, तो उसको मैं इस पे ऐसे रख दूँगी, इस पे रखूँगी ऐसे। ये रखने का है, बहुत ही अच्छा। देखिए अभी दिखाती हूँ, ऐसे ऐसे रखने का है और इसको मैं ऐसे रख दूँगी, इसको गैस के ऊपर कहीं रख देंगे। हाँ यार, और डाल दूँगी इसके अंदर टमाटर हमारे कटे हुए। और टमाटर डालने के बाद मैं डालूँगी इसमें हल्दी और ये किचन किंग मसाला। अभी इसमें डालेंगे नमक डालेंगे और धनिया पाउडर। ठीक है, इनको कर लेते हैं। यहाँ देखिए हमारे प्याज और टमाटर पककर हो गए तैयार। अब इसमें कस लेते हैं पनीर। और चलिए ये छोटा लेके घिया का जो हमारे पास है, इसमें मैं पनीर कस लूँगी अपना। और डायरेक्ट मैंने कढ़ाई में ही पनीर को कस लिया है, गैस को बिल्कुल कम कर दिया है। देखिए अच्छे से हमारा पनीर को भुजिया के से कस लेंगे। हम ऐसे इसे आगे को कस करके और फिर परिवार हम ऐसे करेंगे। देखिए पूरा पनीर कस के बनाएंगे भुजी, बहुत लाजवाब बनती है, आप जरूर बना कर देखें। और कर लेते हैं इसको मिक्स। भुजी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसको बंद करेंगे, बस एक बार इसको बंद करेंगे। आप देख सकते हैं कितनी लाजवाब भुजी तैयार है। इसको खाने पानी होगी यहाँ पे इसको ढक के रख देते हैं बस 5 मिनट के लिए। देखो श्रुति पूरा रेडी होके आ गई है, नहा के आ गई श्रुति नहा के। वाह, और ये मुफलर तो नहीं था हमारे पास, ये क्या किया? को मैंने ऐसे करा और सीक्रेट नहीं बताओ ना, बताओ सीक्रेट है। सीक्रेट है, बताओ ना। मैंने ये 2 रबड़ बैंड इसमें डाल दी। रबड़ बैंड डाला। और ये क्या थी, श्रग थी ना आपकी? हाँ। ओके। और ये कैप भी पहन लिया। और यहाँ शौर्य अपना कुछ काम कर रहा है, लेकिन इसको और रखी है खांसी। और इसके लिए मैं बनाऊंगी अभी कुछ, और उसके लिए मैंने क्या लिया है, मैंने लिया ये देसी शहद और ये लिया मैंने सीतोपलादी चूर्ण। तो इसमें मैं डालूंगी शहद और सीतोपलादी चूर्ण को मिक्स करके मैं शौर्य को दूंगी। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी सी कटोरी ले ली है और इसमें मैं एक छोटा चम्मच ही, देखिए ये शहद मैंने लिया है। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसमें बहुत ही छोटा सा चम्मच एक शहद डाल लिया है। इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे क्योंकि ये जम गया है, तो ये अपने आप ही सॉफ्ट हो जाएगा, जमा मतलब अपने फॉर्म में आ जाएगा, गर्म हो जाएगा हल्का सा ऐसे घुमाने। और इसमें मैं डालूँगी ये
सीतोपलादी चूर्ण। ये कितना डालना मुझे, बहुत ही कम डालना है। इसमें स्पून है नहीं तो मुझे ऐसे ही डालना पड़ेगा। और चारों तरफ छी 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 हो रखी है, मुझे भी हो रखा है चीकू। तो आपको भी दे देंगे। और मैंने देखिए बिल्कुल थोड़ा सा ही डाला है। इसमें मैं अच्छी तरह से इसको करूँगी मिक्स पूरा का पूरा, और फिर शौर्य को देंगे। और खांसी में बहुत ही जल्दी इससे आराम मिलता है। देखना, देखिए देखिए पूरा का पूरा मिक्स हो गया हमारा ये पेस्ट। अभी खिला देंगे इसको। चाहे तो आप इसके अंदर, शहद के अंदर अदरक का रस भी डाल सकते हैं। लो बेटा, अब ये इसको खिलाए, लेकिन इसके बाद इसको पानी नहीं पिलाना है, मतलब 15 मिनट तक तो कम से कम। और फिर वैसे भी अगर हम दिन में पानी पीते हैं ना तो गर्म गुनगुना पानी ही पीते हैं। पूरा गला चौक हो रखा है इसका। और उसमें लौंग डालकर मैं रखती हूँ पानी के अंदर, वही पीते हैं। तो श्रुति को भी लगता है मुझे वही है कोल्ड। श्रुति को खिलाएंगे सबसे पहले। यहाँ पे आ जाए, ये श्रुति को खिलाएंगे। ये आप खाओ और भैया अलग से स्पून लेंगे, ठीक है। तो मैं खिला देती हूँ शौर्य को। और पनीर की भुर्जी मेरी बन गई है। अभी मैं बना लेती हूँ अफ़गानी रोटियाँ। गर्मा गर्म इनको खिलाऊँगी थोड़ी देर में, मतलब जब इसको हो जाएंगे 15-20 मिनट खाए हुए को, तब मैं बनाती हूँ, ठीक है। तो मिलती हूँ थोड़ी देर में। इसमें ठंड तो नहीं लग रही श्रुति? नहीं। हाँ नहीं, बिल्कुल। इसके नीचे क्या पहना है? कुछ नहीं। इनर नहीं पहना? नहीं। क्यों? नहीं, मोटा है खुद ये। इतना भी मोटा नहीं है बेटा। अरे मम्मी है। नहीं है बेटा, इसके नीचे इनर पहनना चाहिए था नहीं, आपको। मुझे नहीं पहनना। देखो कितनी ठंड हो रखी है। बाहर भी इतने भी हो, मुझे सही है। आपके लिए सही है? अच्छा, जैसे तो आपने बिल्कुल ही नहीं पहन रखा, हाफ स्लीव की टी शर्ट पहन रखी है, ऊपर से ये। तो ये मैंने तो ये पोंचो, मैं तो काम कर रही थी ना। अच्छा, तो मैं अपनी तैयार होके आई, नहा धो के फिर। हाँ तो फिर बुद्धू है ये, बुद्धू। ये देखिए आटा हमारा बनकर सॉफ्ट, बिल्कुल फ्लफी आटा बनकर तैयार हो गया अफ़गानी रोटी के लिए। और ये मैंने सिंपल आटा लिया है। और इसमें जैसे सिंपल रोटी बनाते हैं ऐसे ही थोड़ी सी मोटी लोई लूँगी मैं, और इसमें लगा के आटा, और इसमें बेल देंगे हम। कुछ घी पानी कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। देखिए इतनी मोटी मैंने लोई ली है। और इसको आटे में मैं चारों तरफ लपेट के, और बहुत ही सिंपल तरीके से इसको मैं बढ़ा लूँगी। जैसे रोटी बेलते हैं, ये थोड़ी सी मोटी रहेगी। थोड़ी सी बड़ी मैंने बढ़ा ली है, ओवल शेप में मैंने कर लिया ये। और यहाँ तवे पर मैंने डाल दिया। अभी देखिए तवे पर डलते ही बबल्स आने स्टार्ट हो गए हमारे। इसका मतलब बहुत अच्छे से रोटी का आटा लगा हुआ हमारी अफ़गानी रोटी का। और रोटी को पलट देंगे। देखिए पनीर भुर्जी हमारी कितनी अच्छी बनी है। और तब तक वो रोटी सीखती है, तब तक मैं प्लेट में डाल दूँगी पनीर भुर्जी, बहुत ही लाजवाब। और यहाँ पर हमारी रोटी यहाँ से भी देखिए कितनी अच्छे से सीख गई है। अब क्या करेंगे, तवे को कर लेते हैं सिर्फ, और मैसेज आने लग रहे हैं। मैसेज आ रहे हैं कि हमें भी खाना है, हमें भी खाना है। और आँच को अब तेज़ कर देंगे। उसको बिल्कुल सिंपल तरीके से रोटी की तरह हम सीखेंगे। देखिए बहुत ही अच्छी और बिल्कुल कच्ची नहीं रहती, ऐसे रोटी बनाई हुई हमारी। आप जरूर बनाकर देखें और खाएं इसको। शाही पनीर, पनीर लबाबदार, पनीर बटर मसाला और पनीर भुर्जी के साथ खाएं। किसी के साथ खा सकते हैं, दाल मखनी के साथ बहुत अच्छी लगती हैं। और ये हमारी रोटी बनकर तैयार हो गई है। और ये प्लेट में, और यहाँ पर मैं इस पे लगाऊंगी घी थोड़ा ही लगाऊंगी, क्योंकि बच्चों को खांसी हो रखी है। और उनको चलिए दे देते हैं। आ गई प्लेट, ये श्रुति के लिए। श्रुति ये आपके लिए, खाओ।
और ये देखिए ऐसे ही बना लेते हैं हमारी सारी अफ़गानी रोटियां। और अफ़गानी रोटी बिल्कुल कच्ची नहीं रहती, इस तरीके से अगर आप बनाओगे। अभी आ गई है चूहिया हमारी रोटी लेने के लिए। और ये देखिए बिल्कुल फूलेगी हमारी रोटी, बहुत ही अच्छी तरीके से फूलेगी। पूरा का पूरा देखिए कितनी अच्छी फूल गई है ना रोटी, बहुत ही अच्छी तरीके से। वाह क्या बात है। और यहाँ पर प्लेट लग गई है मेरी अफ़गानी रोटी और पनीर भुर्जी। देखिए हम लेते हैं इसका आनंद। और बहुत ही सॉफ्ट रोटी हमारी बनकर तैयार हुई, देखिए कितनी अच्छी बनी है ना। और हम लेते हैं रोटियों का आनंद। बहुत ही सॉफ्ट। बहुत ही सॉफ्ट रोटियां बनी हैं, सब ने खा लिया है। अब मैं ले रही हूँ इसको, इसका आनंद कर रही हूँ। और आप लोग करिए इंतज़ार मेरी एक नई वीडियो का। तब तक के लिए मैं मेरी इस फैमिली के साथ आप सभी को अलविदा करती हूँ। बाय बाय कर दो। खाया ना आपने? बाय बाय कर दो। बाय बाय।